पुजल सीरीज की दुनिया में आपको खुश आमदी पुजल सीरीज में हम आपसे दुनिया की तीस दिलचस्प और हैरान उन पहलियाँ पूछने वाले हैं। हर सवाल के बाद आपको जवाब देने और दिमाग लड़ाने के लिए 10 सेकंड का वक्त मिलेगा इसके बाद आपको सवाल का असल जवाब बता दिया जाएगा चलिए शुरू करते हैं देखते हैं आप भी कितने स्मार्ट हैं तो चलिए आज का हमारा पहला सवाल है वो कौन सी चीज है जिसका नाम लो तो वो गायब हो जाती है इसका जवाब है खामोशी तो अब बढ़ते हैं दूसरे सवाल की जानेब वो कौन सी चीज है जिसको पानी में डाला जाए तो वो जलने लग जाती है इस सवाल का जवाब है सोडियम सोडियम एक ऐसी कार्बन है जिसको पानी में डाला जाए तो उसे आग लग जाती है अब बढ़ते हैं तीसरे सवाल की जानी वो क्या है जो औरत में चार और मर्द में सिर्फ तीन होते हैं तो दोस्तों इसका जवाब है हरूफ यानी मर्द मीम रे दाल इन तीन लफ्जों को मिलाने से मर्द बनता है और औरत में एन वाओ रे ते ये चार हरूफ मिलाए जाए तो औरत बनता है अब बढ़ते हैं अपने चौथे सवाल की जाने वो कौन सा पत्थर है जो पानी में नहीं डूबता इस सवाल का जवाब है आतिशानी पत्थर यह आम रूटीन में आपको देखने में नहीं मिलता क्योंकि यह आतिशाई पहाड़ों से ही निकलता है अब बढ़ते हैं अपने पांचवें सवाल की जानी वो कौन सी गेम है जिसमें पीछे रह जाने वाला ही जीतता है इस सवाल का जवाब है रस्साकशी जी हां दोस्तों रस्साकशी के दौरान दोनों तरफ के खिलाड़ी एक दूसरे को खेचने के लिए पीछे की जानव जोर लगाते हैं और जो पीछे की जानब सरक जाता है वो ही जीत जाता है अब बढ़ते हैं हम अपने छठे सवाल की जानेब वो कौन सी चीज है जिसको हम निगल लें तो हमें कुछ नहीं होता मगर वो हमको निगल ले तो हम मर जाते हैं इसका जवाब है पानी जब हम पानी को निगल लेते हैं तो हमें कुछ नहीं होता जबकि हम उस पानी में गिर जाएं और वो पानी हमें निगल ले तो हमारी जान चली जाती है अब हम बढ़ते हैं अगले साथ में सवाल की जाने वो क्या है जो पूरी जिंदगी में मर्द को सिर्फ एक बार और औरत और को दो बार मिलता है इस सवाल का जवाब है खानदानी नाम यानी सर नेम मर्द को उसके वालदेन पैदा होने पर एक दफा जो नाम दे देते हैं वो उसका नाम सारी जिंदगी वो ही चलता है जबकि औरत जब पैदा होती है तो उसको पहला नाम उसके वालदेन देते हैं और शादी होने के बाद दूसरा नाम उसको खावन देता है अब बढ़ते हैं हम अपने आठवें सवाल की जाने वो कौन सा दरख्त है जिस पर इंसान नहीं चढ़ सकता इस सवाल का जवाब है केले का दरख्त क्योंकि केले का दरख बहुत ही नरम लकड़ी से बना हुआ होता है यानी कि लकड़ी ना होने के बराबर ही होती है इसलिए उस पर अगर कोई चढ़ने की कोशिश करता है तो वो टूट जाता है अब हम बढ़ते हैं अपने नौवें सवाल की जानी। वो कौन सी दाल है जिसको उल्टा लिखा जाए तो एक मुल्क का नाम बनता है इस सवाल का जवाब है दाल माश जिसको उल्टा करके लिखने से मुल्क शाम का नाम बनता है अब बढ़ते हैं हम अपने दसवें सवाल की जाने वो क्या है जो आपको जिंदगी में पहली बार मुफ्त मिलता है और दूसरी बार भी मुफ्त ही मिलता है मगर तीसरी बार इसकी कीमत देनी ही पड़ती है आपको इस सवाल का जवाब है दांत पैदा होने के बाद पहली बार मुफ्त मिल जाते हैं जो दूध के दांत होते हैं फिर सात साल की उम्र के बाद दांत दूसरी दफा भी मुफ्त ही मिल जाते हैं मगर इसके बाद आपको दांत लगवाने की कीमत अदा करनी पड़ती है अब हम अपना अगला ग्यारहवा सवाल आपसे पूछते हैं वो कौन सा जानदार है जिसको अपनी मौत का वक्त जगह और कैसे मौत वाकया होगी ये भी मालूम हो जाता है इसका जवाब है सजाए मौत का कैदी जी हाँ सजाए मौत के कैदी को अदालत में ही सब कुछ बता दिया जाता है कि आपको इस वक्त इस जगह गले में फंदा डालकर फांसी दी जाएगी अब हमारा अगला बारवा सवाल ये है वो कौन सा जुर्म है जिसकी कोशिश करने पर कानूनी सजा है मगर जो ये जुर्म कर लेता है इस पर कोई कानूनी सजा नहीं इस सवाल का जवाब है खुदकशी क्योंकि खुदकशी करने की कोशिश करने वाला पकड़ा जाए तो इसे कानूनी सजा मिलती है मगर खुदकशी कर लेने पर वो शख्स सजा के लिए जिंदा नहीं रहता इसलिए उस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होती अब हमारा अगला तेरवा सवाल है वो कौन सी चीज है जो हवा की तरह हल्की है मगर इसे लाखों इंसान मिलकर भी नहीं उठा सकते इस सवाल का जवाब है बुलबुला ये वजन में हल्की चीज है मगर इसे कोई भी उठाने की कोशिश करे तो यह फट जाता है इसे इसलिए कोई भी नहीं उठा सकता अब हमारा अगला चौदवा सवाल है वो कौन सी रिंग है जो गोल होने की बजाय चकोर होती है इस सवाल का जवाब है बॉक्सिंग रिंग या रेसलिंग रिंग इन दोनों के रिंग चौरस ही होते हैं अब बढ़ते हैं अगले पंद्रह सवाल की जानी। आप चलते हुए पंखे को सिर्फ एक उंगली से कैसे रोक सकते हैं कि आपकी उंगली बिल्कुल जख्मी ना हो इसका जवाब है पंखे का बटन दबाकर जी हाँ आपने चलते पंखे में उंगली बिल्कुल नहीं डालनी वरना उंगली को कट लग सकता है अब हमारा अगला सोलवा सवाल है खाली पेट आप कितने अंडे खा सकते हैं इसका, इसका जवाब है सिर्फ एक दफा क्योंकि इसके बाद आपका पेट खाली नहीं रहेगा अब अगला सतारवा सवाल है पानी, पानी को पिया ही क्यों जाता है खाया क्यों नहीं जाता इसका जवाब है क्योंकि पानी लिक्विड होता है इसको चबा नहीं सकते इसलिए पिया ही जाता है खाया नहीं जाता अब हमारा अगला अठारवा सवाल है दुनिया में सबसे ज्यादा कौन सी सब्जी खाई जाती है तो दोस्तों इसका जवाब है आलू ये सब्जी हम तकरीबन रोजाना ही खाते हैं अब हमारा उन्नीसवा सवाल है वो कौन सी चीज है जो अगर कोई दे रहा हो तो आप नहीं लेते मगर ना दे रहा हो तो आप ले सकते हैं इस सवाल का जवाब है झाड़ू जब कोई झाड़ू दे रहा हो तो आप झाड़ू उससे नहीं लेते और जब वो झाड़ू ना दे रहा हो तो आप झाड़ू उठाकर ला सकते हैं अब हमारा अगला बीसवा सवाल ये है वो क्या है जिसका कोई वजन नहीं मगर इसको किसी चीज में डालें तो इस चीज का वजन कम हो जाता है दोस्तों इस सवाल का जवाब है सुराख जब सुराख को किसी भी दूसरी चीज में डाला जाता है तो वो सुराख कम हो जाता है अब हमारा अगला इक्कीसवा सवाल ये है वो क्या है जो आप नाश्ते में नहीं खा सकते इस सवाल का सीधा सा जवाब है दोपहर का और रात का खाना अब हमारा अगला 22वां सवाल आपसे यह है वो कौन सा लफ्ज है जो लिखा कुछ जाता है मगर पढ़ा कुछ जाता है इस सवाल का जवाब है लफ्ज कुछ इसको हम, हम लिखते कुछ है, है पढ़ा कुछ जाता है अब हमारा आपसे आप अगला तेईसवा सवाल ये है वो कौन सी इजाद है जिससे जिस आप दीवार की दूसरी तरफ, तरफ भी देख, देख सकते हैं इस सवाल का जवाब है दीवार में लगी हुई खिड़की जिसे खोलकर हम दीवार की दूसरी तरफ भी देख सकते हैं अब हमारा अगला चौबीसवा सवाल है वो कौन सी जगह है जहां मौत जिंदगी से पहले आती है इस सवाल का जवाब है अंग्रेजी डिक्शनरी अंग्रेजी डिक्शनरी में डी से आने वाला डेथ पहले लिखा जाता है और इसके बाद एल से लाइफ ये वाला लफ्ज बाद में आता है तो इसलिए डेथ पहले और लाइफ बाद में अब हमारा आपसे पच्चीसवा सवाल ये है वो कौन सी जगह है जहां ग्यारह में दो जमा करें तो जवाब एक आता है इस सवाल का जवाब है घड़ी ग्यारह के बाद अगर इसमें दो जमा किए जाएं तो एक बच जाता है अब हमारा आपसे आप छब्बीसवा सवाल है वो वो कौन सा दरख्त है जिसमें लकड़ी नहीं होती इस सवाल का जवाब है केले का दरख्त जिसमें लकड़ी नहीं होती अब बढ़ते हैं हम अपने सताईसवें सवाल की जाने वो क्या है जिसको आप सीधे हाथ में पकड़ सकते हैं मगर उल्टे हाथ में नहीं इस सवाल का जवाब है अपना खुद का उल्टा हाथ जिसे हम उल्टे हाथ से नहीं पकड़ सकते उसे पकड़ने के लिए सिर्फ सीधा हाथ ही इस्तेमाल कर सकते हैं अब हम बढ़ते हैं अपने अट्ठाईसवे सवाल की जाने वो कौन सा लफ्ज है जो मैं लिखूं या आप लिखें, या कोई भी पढ़ा लिखा इंसान लिखे वो सही नहीं लिख सकता हमेशा गलत ही लिखेगा मगर होगा सही इस सवाल का जवाब है लवज्ज गलत दोस्तों बाकी किसी सवाल का जवाब आप कमेंट में दें या ना दें मगर इस अट्ठाईसवें सवाल का जवाब आपने कमेंट में लाजमी देना है और कोई दिलचस्प सा जवाब देना है ताकि मजा आ जाए आप बताएं ये मैंने गलत लिखा है या सही अब हम बढ़ते हैं अपने उनतीसवें सवाल की जाने एक दायरे की कितनी साइड या सिमत होती हैं? इस सवाल का जवाब है सिर्फ दो अदद एक अंदर की सीमत या साइड और एक बाहर की सीम या साइड अब हमारा आपसे अगला और आखिरी तीसवा सवाल है वो कौन सी चीज है जो हफ्ते में चार बार महीने में पांच बार और साल में सिर्फ तीन बार ही आती है तो दोस्तों इस सवाल का जवाब भी है हरूफ की तादाद हफ्ते में चार हरूफ होते हैं महीने में पांच हरूफ और साल में सिर्फ तीन हरूफ तो दोस्तों आज की ये मालूमती और दिलचस्प वीडियो आपको कैसी लगी इस वीडियो के सवाल और दिलचस्प जवाब आपको कैसे लगे अपनी राय कमेंट में जरूर लिखें। ताकि भी ऐसी दिलचस्प वीडियोस बनाने में हमें आपकी मदद मिल सके जो दोस्त इस वीडियो पर न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑन कर दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको मिल सके और आप देख सके हमारी वीडियो सबसे पहले इस वीडियो में फिलहाल इतना ही अपना बहुत ख्याल रखें अल्लाह हफिज हमारी वीडियो को लाइक करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल गौरी फा यू को सब्सक्राइब करें बेहद शुक्रिया